आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई वीवो का मोबाइल और अगर आपको अपने फ़ोन में कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आपको आ रही है कोई प्रॉब्लम, जब आप कोई भी गाना या फिर वीडियो प्ले करते हैं तो आपको यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही है, तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं आइए जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस तरह से, तो आपको इस पर टच कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको चेक करना है आपकी रिंगटोन और मीडिया वॉल्यूम यहाँ पर फुल है या फिर नहीं। अगर नहीं है तो यहाँ पर आप इसे इस तरह से बढ़ा सकते हैं। इस तरह से आप इसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आपको बैक आना है और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको सिस्टम अपडेट का, तो इस पर आप टच करेंगे तो यहाँ पर ये दिखा देगा अगर कोई अपडेट है तो आप उसे डाउनलोड एंड इंस्टॉल करके अपडेट कर लीजिए। उसके बाद हो सकता है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो उसके बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आना है मोर सेटिंग्स में। मोर सेटिंग्स पर आप टच करेंगे तो थोड़ा नीचे स्क्रॉल करिए और यहाँ पर एक ऑप्शन है बैकअप एंड रीसेट का, तो इस पर आपको टच करना है। उसके बाद रीसेट ऑल सेटिंग्स पर टच करिए और यहाँ पर आपको अपना पैटर्न बनाना है जो भी आपने लॉक लगा रखा है और आप अपने फ़ोन की रीसेट सेटिंग्स कर लीजिए। तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी कर रखा है तो इसे हम बैक कर लेते हैं। उसके बाद आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है, उसके बाद शायद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर इशू हो, तो वो आपको यहाँ पर रिपेयर कराना पड़ सकता है। तो इस तरह से आप अपनी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।